When initially it was introduced 15, 17 years back, when I have introduced this treatment, though this is very old treatment, this treatment was done by Greek physicians, okay? This injectable treatment was done by Greek physicians. 2000 years back they used to do it and they were successful. Now this University of Iowa, you know, University of Iowa, they have presented a paper where they have said injection sclerotherapy should be named as Greek inject, because Greek physicians were the first to treat this by such procedure. So generally 1% of ethoxysclerol लिया जाता है उसको ऑयल बेस रहता है इंजेक्शन मटेरियल दैट इज आई एम टॉकिंग अबाउट इंजेक्शन मटेरियल एंड दैट रॉटिंग नाउ प्लक्सेस ऑफ द पाइल्स इज वेरी इंपॉर्टेंट बिफोर आई मेक यू अंडरस्टैंड व्हाट इज प्लक्सेस ऑफ पाइल्स प्लक्सेस ऑफ द पाइल्स मीन्स नेटवर्क नाउ इफ यू सी दिस वेसल्स यू हैव द ब्रांचेस इजंट इट सो प्लक्सेस ऑफ पाइल्स मीन्स द पॉइंट वेयर ऑल द ब्रांचेस स्प्रेड्स ओवर फ्रॉम देयर ओके नाउ यू हैव टू the physician or the doctor or the person who is treating inject these material into the plexus of the piles and not the mass of the piles. Okay. Again, I wanted to share that in 17 years back when I said it's an injection treatment for the piles, people were giving intramuscular injection also to, you know, compete me. There were so few patients who have come to me. They said, humne injection liya magar aaram nahi hua. I said, where you have taken injection? यहां लिया और यहां लिया विच इज ऑल ब्लंडर यू नो बिकॉज फॉर मनी यू नो दे हैव हर्ड अबाउट इट इट्स देयर इन द बुक यू गो रीड द बुक एंड ट्रेन योर सेल्फ गो अंडर गेट ट्रेनिंग अंडर समबडी एंड डू इट देयर इज नो हार्म इन डूइंग अ प्रॉपर प्रोसीजर पाइल्स इज गिवन वाइल सीइंग द पाइल्स थ्रू द प्रोक्टोस्कोप जैसे मैंने आपको बताया प्रोक्टोस्कोप में पीछे देखने का है पाइल्स दिखेगा उसके बाद में उसके प्लक्सेस में जाने का एंड इंजेक्ट द मटेरियल इन द प्लक्सेस इट इज पेनलेस इंजेक्शन इज पेनलेस कुछ बेहोश करने का जरूरत नहीं सुन करने का जरूरत नहीं कुछ नहीं पता ही नहीं चलेगा नो इनफैक्ट अगर कोई उसको ये साथ में नहीं है डॉक्टर के साथ में कोई सिस्टर या नर्स नहीं है तो समटाइम यू मे डाउट डॉक्टर ने इंजेक्शन लगाया कि नहीं इट इज दैट पेनलेस This is done for small piles, too small to apply bands. When you cannot apply bands, you can have this procedure. Usually 3 to 5 sessions done at an interval of 2 to 3 weeks, whereas experts are doing it in one sitting. Weeks are required to totally abolish. एक बार इंजेक्ट करने के बाद एक 2 से 3 हफ्ता लगता है उसको सुकड़ने को ओके इट इज नॉट दैट यू हैव इंजेक्टेड इट इज नॉट अ सर्जरी कि कट कर दिया और निकल गया उधर से ओके इट इज अ प्रोसीजर तो वहां प्रोसीजर ऐसा होता है कि उसके बाद में आहिस्ते आहिस्ते वो श्रिंक होता है एंड देन इट गेट डिसेबल्ड बेंडिंग इज ऑल्सो अ प्रोसीजर जहां पे एक बंदूक का कुछ एंडोस्कोपी में देखने का है गन शॉट रहता है यहां लगाने का पाइल्स के ऊपर और बहुत ही छोटा सा रबर रहता है वो पाइल्स के बॉडी को ऐसा खींचा जाता है और बंदूक से वो रबर मारा जाता है तो वो जाके उसके नेक के ऊपर टाइट बैठ जाता है नेक के ऊपर टाइट बैठ जाता है ऐसे ऐसे उसका सर्कुलेशन कट हो जाता है एंड इट फॉल्स ऑन इट्स ओन इसमें श्रिंकेज नहीं होता है इट फॉल्स ओके पूरा का पूरा जितना बैंडेज लगाया उतना जितना बैंडेज लगाया उतना इफ इट इज इन द प्लक्सेस वन इज इनफ इट इज हाउ यू 2 to 3 times also sometime it may happen then surgical treatment usually done when non-surgical measures fail injection treatment is non-surgical then bandage is non-surgical when these treatments are failed surgical measures comes into picture now remember that surgery can sometime lead to a troublesome complication called fecal incontinence jiske bare mein maine pehle bataya in which you cannot hold stool it soils clothes due to damage to the wall that holds stool jo valve ka jo nerve supply rehta hai wo cut jata hai to valve jaise automatic valve hai kisi jagah pe uska automatic connection aapne tod diya to fir baad mein wo automatic khulega nahi wo bas khula rahega once it is open wo fir baad mein wo toilet jo wo chalte rahega
That is. Nerve cut ka kuch nahi. There is no solution for nerve cut. There is no anastomosis process for nerve cut. Okay? Vessels ko aap dal sakte ho. Bypass ek naya vessels dal sakte ho. But jo nerve supply hai, wo nerve supply ek martaba cut ho gaya. Aapka daant bana diya, yahan se nerve supply cut ho gaya, itna area sun ho jayega, zindagi bhar ke liye. Okay? So, nerve supply jab bhi cut ho jata hai, to then you have senseless place. जहाँ पे उसका सेंस खत्म हो जाता है. नाउ जनरल मेजर्स सब है आपके लिए. सिट्स बात देना चाहिए, स्टूल सॉफ्ट होना चाहिए, ईटिंग हैबिट डाइट को इम्प्रूव करना चाहिए, एक्सेस ऑफ वाटर, फाइबर इन डाइट, एक्सरसाइज होना चाहिए. अब ये पाइल्स होता किसको है? ओके, नाउ दिस इज सोल्यूबल फाइबर, क्या लेना चाहिए? तो ये पाइल्स होता किसको है? इनफैक्ट पाइल्स सब ह्यूमन को हो सकता है, 100% ह्यूमन बींग को हो सकता है. Why? Because our anal vessel is made that way. वहां आके एनल पे आके यू टर्न लेता है, एनल पे आके यू टर्न लेता है, तो उधर कंजेशन होने का चांसेस है ग्रेविटी की वजह से. अभी जैसा मैं खड़ा हूं, इरेक्ट पोजिशन, दिस इज कॉल्ड इरेक्ट पोजिशन, व्हेन आई एम स्टैंडिंग तो मेरा बटक्स ऐसा, वेसल जो है वो ऐसा आके यू टर्न ले लिया. अब उसमें ब्लड आता है और जमता है, रुकता है, हार्ट की वजह से, वेसल्स के फंक्शन की वजह से वो चलता है, बट थोड़ा भी स्लगिश हो गया तो वो वहां पर जमा रहेगा, isn't it? फॉर एग्जाम्पल, चार पांव वाले जानवर है, उनका एनस ऊपर है, वो जब खड़े रहते तो उनका वेसल ऐसा जाके नीचे आता है, तो उनका ब्लड ऊपर उठता ही नहीं. तो चार पांव वाले जानवर जो है उनको कभी भी पाइल्स नहीं होता, बट दो पांव वाले जानवर जो है उनको 100% सब पूरे आबादी को, पूरे पॉपुलेशन को पाइल्स होने का चांस है, बिकॉज ऑफ देयर इरेक्ट पोजिशन. यस, इन द वेसल्स. नो, फिसेस का पूरा कॉलम अलग है. वेरी गुड क्वेश्चन. सी, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. फिकस का कॉलम ये है, ये कॉलम, इसमें से फिकस आता है. ये जिसमें ये प्रोक्टोस्कोप गया, इसमें से फिकस आता है. एंड पाइल्स आर हियर, ये जो वेसल्स होते हैं इधर, ये वेसल्स के साथ में होते हैं. यस, इट्स अ वेसल्स. वेरी गुड, मेरा ख्याल आप बहुत क्लियर हो गया ना. तो जो पाइल्स का जो, अब क्या होता है, इफ यू रिमूव दिस, इफ यू थिंक दैट ये नहीं है इधर, ओके, और ये पाइल्स इतना बड़ा हो गया, ये पाइल्स इतना बड़ा हो गया, टॉयलेट को जाने को जगह नहीं, टॉयलेट को निकलने को जगह नहीं, ब्लॉक हो जाता है. थोड़ा हार्ड स्टूल है तो आपको ताकत लगाएंगे, एंड फाइनली व्हाट यू डू इज यू रप्चर द वेसल्स. इतना जोर से स्ट्रेन करता है, दोनों तरफ बल्जी वेसल्स है, बीच में से स्टूल को जाने का आपने ताकत लगा दिया, ये फट गया, इधर का भी फट गया, इधर का भी फट गया, फटा क्या वेसल्स. ओके, तो वेसल्स फट जाएंगे. सॉरी, पार्डन, हार्ड स्टूल गया तो एक तो वेसल्स, उधर पाइल्स है तो पाइल्स फटेगा, पाइल्स है, इफ देर आर पाइल्स तो पाइल्स फटेगा. ओके, पाइल्स है दोनों तरफ, आप हार्ड स्टूल को ताकत लगा रहे हो तो पाइल्स फटेगा. पाइल्स है और ये टाइट है और आपने उसको खोलने की कोशिश किया बहुत ताकत से, तो ये एक दो तीन जगह पे फट गया, खुल रहा है ना, आप ताकत लगा रहे हो, तो इसको, ये रिंग है, आपने बहुत ज्यादा अंदर वॉल्यूम है और उसको आप पुश कर रहे हो, जब वो पुश करेगा तो ये फट जाएगा, ये. ओके, गॉट इट? जब ये फट जाएगा तो वो फिशर हो गया, खुलेगा तो फटेगा. हाँ, ताकत से खुलेगा, बिकॉज कोई भी, आप जिस समय मैंने ऐसा अपने मुंह में उंगली डाला और जोर से खींच लिया तो इधर फटेगा कि नहीं? ऐसे ही आप कुछ कर रहे हो, अंदर से कोई बहुत बल्जी चीज आप फोर्सफुली निकाल रहे हो, फट जाएगा. हमें क्लियर? हाँ, ठीक है, पेंडिंग हो गया. ये सब इंस्ट्रूमेंट है, अगर किसी ने आपको इस इंस्ट्रूमेंट से नहीं देखा तो उसको नहीं मालूम आपको पाइल्स है क्या. नहीं, इंटरनल. एक्सटर्नल तो पैड है तो मालूम पड़ जाएगा, बट एक्सटर्नल है तो इंटरनल भी देखना चाहिए उसको. प्रोक्टोस्कोपी, तो प्रोक्टोस्कोपी एंड डिजिटल एग्जामिनेशन इज मस्ट फॉर पाइल्स एग्जामिनेशन. ये इंजेक्शन है, इससे लगाया जाता है, इसको
किया जाता है और अंदर देखिए ये बैंडिंग का प्रोसीजर, ये देखो ये इंजेक्शन है, ये पायल से यहां जाके देना है, ठीक है, यहां है, इधर से जाके दिया है उसको, ये बैंडिंग है, बैंड ऐसा लगाया उसके ऊपर, पाइल्स के ऊपर ऐसा बैंड लगाया, रबर बैंड लगा दिया, बट वो इसका एक इंस्ट्रूमेंट आता है, वो इंस्ट्रूमेंट से लगाया, ओके, बैंड लगा दिया, वो इंस्ट्रूमेंट ऊपर रखा है, देखो पाइल्स बैंडिंग का, ओके, ये यहां से ये रबर छोड़ के इसके ऊपर जाता है, ओके, रबर यहां रहता है, ये पिस्टन से पुश किया जाता है, पहले इसको पकड़ा जाता है, इसको पकड़ा गया तो अंदर लेके गया, खींच के अंदर लेके गया, ये रबर किधर आ गया, जब इसने अंदर खींचा तो ये रबर किधर आ गया, इधर, अब इसको पुश करके ये रबर इधर डाल देंगे, हाँ, पकड़ के अंदर करना है, इसके ऊपर मेरे पास रबर है, पकड़ के अंदर करने का, फिर रबर को पुश करने का, ये सब प्रोसीजर, वो सब डॉक्टर लोग का खेल है, वन हु इज डूइंग वो यही खेल खेलते रहता है जिंदगी भर, ओके, okay?